अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑटो एवरीथिंग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अमीर माविया। टोयोटा हाइलक्स टोयोटा की सबसे मज़बूत गाड़ियों में से सबसे मज़बूत मॉडलों में से एक मॉडल है, जिसकी रजिस्ट्रेशन का प्रोजेक्ट लेकर हाजिर हुआ हूँ आज। चलें दोस्तों, देखते हैं एक गाड़ी को प्रॉपर वे में किस तरह रिस्टोरेशन करना चाहिए। और इस गाड़ी की रिस्टोरेशन को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा और चैनल की सपोर्ट करिए। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपकी सब्सक्रिप्शन हमारे कॉन्फिडेंस को इन्हेंस करती है, सो काइंडली सब्सक्राइब ज़रूर करें।
इसी तरह के मज़ीद इंटरटेनमेंट वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।